एक जम्हाई और सबको जम्हाई क्यों आने लगती है? जम्हाई बेहद संक्रामक होती है। असल में जम्हाई दिमाग को ठंडा करने में मदद करती है। ये सिर्फ ऑक्सीजन की कमी नहीं है। जम्हाई दिमाग को रीसेट कर देती है। ये हमारे सामाजिक जुड़ाव से भी जुड़ी है। नींद, बोरियत और तनाव में जम्हाई ज्यादा आती है। इसलिए जम्हाई आलस नहीं, दिमाग की जरूरत है।